क्या क्या? अब यहाँ पे दूसरा पहिया लगाओ ना, ये उठाओ, ये से लगाओ। ये तो खराब कर देते हो गाड़ी। गाड़ी खराब कर देते हो, उसके बाद जब रिपेयर नहीं कर पाते तो परेशान होते हो। हाँ डालो डालो डालो, उसके बाद आई विल हेल्प यू, डोंट वरी। हाँ डालो डालो डालो, आने तो दो यहाँ पे। उसके बाद इसको लगाओ। ये अरे उसमें तो आर पार छेद हो गया भैया, इसमें तो आर पार छेद हो गया है। अब कैसे लगेगी? उसका उधर का होल बंद करना पड़ेगा, समझ रहे हो? आर यू गेटिंग मिस्टर यश? इट इज नॉट इजी वे टू रिपेयर दिस टायर।